बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं हूँ वकास अजीम और आज इलेक्शन कमीशन आफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करा दी है जिसमें यह तो मुताबिक वही हुआ है जिसकी की जा रही थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आठ अक्टूबर से पहले पहले सुबह पंजाब और सुबह खैर फूफ़ा में किसी भी सूरत इंतबात कराने से माजरत कर ली है अगचे ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म था कि हर सूरत 14 मई को सुबह पंजाब में इलेक्शन कराए जाएं और इसके लिए वजारत ख़जाना को यह पाबंद किया गया था कि वो इक्कीस अरब रुपये के फ़ंड जारी करे वजारत दिफा को ये इस बात का पाबंद किया गया था कि वो सिक्योरिटी हर मुमकिन फ्राहम करे लेकिन आज जो है वो अट्ठारह अप्रैल थी और आज की डेड लाइन थी और इस सिलसिले में वजारत दिफा और वजारत ख़जाना ने आज अपनी रिपोर्ट्स भी पेश की हैं और साथ ही साथ आप देखें तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक कम्प्रिहसव किस्म की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पेश कर दी है जिसमें ये अट्ठारह सफ़ात पर मुश्तम रिपोर्ट है ये रिपोर्ट, पे, रिपोर्ट पेश करने से पहले जो पाकिस्तान की फ़ौज के डी जी आई एस आई डी जी एम आई और वजारत दिफा के सेक्रट्री हैं वो भी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल से मुलाकात उन्होंने की है और ख़ास तौर पर इस मुलाकात में पाकिस्तान में इस वक्त जो अमन अमान की सूरत हाल है दहशत गर्दी के बढ़ते हुए वाक़ हैं उनके ऊपर उनको ब्रीफ किया गया है आ, जो अलैक्शन कमीशन की रिपोर्ट है उसको आप देखें तो अट्ठारह सफ़ात पर मुश्तम यह रिपोर्ट है जिसमें इलेक्शन से मुतल चंद हक़ाक़ जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने रखे गए हैं बुनियादी दो ही वजूहत बताई गई हैं पहली वजह यह बताई गई है कि जो इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस किया गया है उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सकता क्योंकि वो पहले ही ताखिर का शिकार हो चुका है क्योंकि कौमी असम्बली ने पार्लियामेंट ने इस सिलसिले में इक्कीस अरब रुपये के फंडस जारी करने की जो मंजूरी है वो नहीं दी और वजारत दिफा की जानब से बताया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान में दहशत गर्दी के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है क्लीनअप ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है और जो पाक फ़ौज है वो इस क्लीनअप ऑपरेशन में मसरूफ़ है साथ ही साथ पाक फ़ौज जो है वो सुबह पंजाब में दहशतगर्दी और जो जराइम पेशा अफराद हैं उनके ख़िलाफ़ भी ऑपरेशन कर रही है ये अठारह सफात की रिपोर्ट जैसा कि मैंने आपको बताया है ये पढ़ने वाली है और इसमें हक़ ये बयान किए गए हैं कि अगर अलेक्शन चौदह मई को होते हैं तो उसके लिए अलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तकरीबन चार लाख छियासठ हज़ार के करीब नफरी चाहिए और सुबह पंजाब में इस वक्त जो पुलिस है वो चूँकि कच्चे के इलाके में डर गाजी खान में मियावाली में बकर में और बलूचिस्तान के जो सात सरहदी इलाके हैं वहाँ पर ऑपरेशन में मसरूफ़ है तो सिर्फ और सिर्फ चार लाख छियासठ हज़ार में से इक्यासी हज़ार पुलिस के जो एहलकार हैं वो दस्तियाब हो सकते हैं तीन लाख पचासी हज़ार से ज़ायद जो सिक्योरिटी के अहलकार हैं उनकी कमी का सामना हो सकता है जो आईएसआई की रिपोर्ट है वो पढ़ें उसमें यह बताया गया है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़ात में मुसलसल इजाफा हो रहा है और ख़ास तौर पर लश्कर जंगवी और तहरीक तलबान पाकिस्तान के जो अफराद हैं वो सुबह पंजाब में शिया सुन्नी फसादात कराना चाहते हैं और कुछ टारगेट्स जो हैं दहशतगर्दों की जानब से मुकर किए गए हैं इसके साथ साथ जो पंजाब की आईबी है उसने भी एक रिपोर्ट पेश की है और उस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि सुबह पंजाब में रा के जो एहलकार हैं वो दहशत गर्दी करा सकते हैं और हरकतुल अहरार, जो एक कलदम तंजीम है दहशत गर्दों की तंजीम है वो भी सुबह पंजाब में सियासतदानों को आला शख्सियात को और सिक्योरिटी एहलकार को निशाना बना सकती है जनवरी से लेकर अब तक तकरीबन दो सौ बावन के करीब दहशत गर्दी के पाकिस्तान में वाकत हुए हैं जिसमें सैकड़ों पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं फ़ौज के जो एहलकार हैं वो शहीद हुए हैं और खासतौर पर जो हमारा मगरबी बार्डर है वहाँ पर आए रोज़ अब दहशत गर्दी के तो हो रहे हैं पाक फ़ौज की जानब से ये भी बताया गया है कि पाक फ़ौज के जो तकरीबन तीस फीसद एहलकार हैं वो इस वक्त मगरबी बार्डर पर तैनात किए गए हैं बीस फ़ीसद के करीब जो एहलकार हैं वो हमारे मशर्की बॉर्डर पर इस वक्त तैनात हैं और पचास फ़ीसद बाकी जो फौज है वो पाकिस्तान के अंदर अमन अमान की सूरत हाल और दहशत गर्दी पर काबू पाने और जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स हैं उनको पूरा करने के लिए अपने फ्राय सर अंजाम दे रही है जनवरी से लेकर अब तक तकरीबन तक तक पाक फ़ौज और कानून नाफज करने वाले इदारों ने छत्तीस सौ से ज़ायद ऐसी कार्रवायाँ की हैं जिसमें दहशतगर्दों को पकड़ने की कोशिश की गई है दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ ये छत्तीस सौ के करीब जो है वो कार्रवाइयाँ की गई हैं अब पाक फ़ौज भी ये बता रही है कि ऑपरेशन क्लीन अप इस वक्त पाकिस्तान में जारी है और दहशतगर्दी का जो खात्मा है वो अगले चार से पाँच महीने के दौरान ये ऑपरेशन जारी रहेगा और तब जाकर हालात बेहतर होंगे और अगर इस दौरान इलेक्शन कराए जाते हैं तो इस इलेक्शन के लिए सोलह के करीब हसास तरीन पोलिंग स्टेशन होंगे जहाँ पर पुलिस और फौज की जो नफरी है उसको दुगना करना पड़ेगा और ये वसाइल फ़िलहाल मैसर नहीं है पाकिस्तान में जो अमन वमान की सूरत हाल है वो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने रख दी गई है सुप्रीम कोर्ट ने यह देखना है कि ये रिपोर्ट्स हकैक पर मबनी हैं या फिर नहीं क्योंकि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि इस तरह की रिपोर्ट्स आती रहती हैं इवन के लोग ये भी कहते हैं कि दहशत गर्दी जो है वो फिलहाल ख़त्म नहीं हो सकती और जब तक दहशतगर्दी ख़त्म नहीं होती तो फिर इलेक्शन जो है वो जानबूझ कर डिले किए जा रहे हैं पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है वो भी ये समझती है कि पाकिस्तान के अंदर एक ही वक्त में इलेक्शन होने चाहिए क्योंकि अगर मुख्तलिफ अवकात में इलेक्शन किया गया है तो इसको कोई नहीं मानेगा और इस सिलसिले में बहुत सारी बहस भी हो चुकी है अब जो हकूमत है वो वो ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो इतिहादी हुकूमत है वो चाहती है कि अपोज़िशन पी टी आई के साथ मिल बैठ कर बैठे और इस सिलसिले में पिछले चंद रोज़ में कुछ मुलाकातें भी हुई हैं लेकिन अभी जो जे यू आई फे है वो इस बात को नहीं तस्लीम कर रही कि पीटीआई के साथ जो मुजात हैं वो होने चाहिए या फिर नहीं होने चाहिए लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो दीगर जमातें हैं वो ये चाह रही हैं कि पी के साथ मुजाकर किए जाएं बातचीत की जाए ताकि इस बहरान को निकाला जाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात के ऊपर भी क्लियर है कि इलेक्शन किसी भी सूरत डिले नहीं होनी चाहिए इलेक्शन अपने वक्त पर होने चाहिए अगर इलेक्शन डिले हुए तो फिर मुल्क जो है वो अनारकी की तरफ जाएगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि इलेक्शन कराना सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी नहीं है बल्कि साफ शफाफ आजादाना और गैर जानबदाराना इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन की यह भी जिम्मेदारी है कि वो हर वोटर का तहफ़ यकीनी बनाए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास अब यह इख्तियार है कि वो या तो इलेक्शन कमीशन की इस रिपोर्ट को उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दे और इसको मुस्तरद कर दे और अपना जो उसका आर्डर है उसके ऊपर अमल दरामद यकीनी बनाए और अगर आर्डर अमल दरामद इसके ऊपर नहीं होता तो फिर तोहही अदालत की कार्रवाई जो है वो शुरू हो सकती है क्योंकि कशीदगी जो है वो अभी भी ये समझा जा रहा है कि हुकूमत और अदलिया के दरमियान बरकरार है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी ये कह रहा है कि जब तक सियासी कशीदगी ख़त्म नहीं होती उस वक्त तक हालात बेहतर नहीं हो सकते तमाम सियासी जमातों को और ख़ासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत के साथ बैठना चाहिए इसके लिए मुजाकर करने चाहिए ताकि अगर इलेक्शन कमीशन आठ अक्टूबर को मुल्क भर में आम इंतबात कराने के लिए अपनी रजामंदी जाहिर करता है तो फिर इसके ऊपर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए यही एक पाकिस्तान में वाद रास्ता बचा हुआ है और इसके लिए खास तौर पर पाकिस्तान तरीक इंसाफ का जो तान है वो दरकार होगा क्योंकि तरीक इंसाफ के तान के बग़ैर इलेक्शन कराना साफ शफाफ इलेक्शन कराना नामुमकिन होगा अगर इलेक्शन नहीं होते तो फिर सियासी बहरान भी बरकरार रहेगा बहरान भी बरकरार रहेगा और जो अफरा तफरी है वो भी इसी तरह फैलती जाएगी मज़द मुल्क में अनार की फैलेगी तो तमाम सियासी जमातों के लिए और ये जो ऑप्शन है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहले ही तमाम सियासी जमातों को दे चुका है कि वो मिल बैठ कर बैठें और इस बहरान से निकलें आज के लिए इतना ही इस वीडियो को आप कमेंट सेक्शन में जाकर लाइक कर सकते हैं और अपनी राय का भी इजहार कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया